Hello student, in my previous class already discussed how to calculate new profit sharing ratio. If you have not watched that video, its links provided in the description box, you can check it out. Before I give the explanation, we are the teachers doing very hard work for making the videos. For whom? For you all, for the students. So we try to make video as best as possible so that you can understand. We don't know after how many days, months will continue, that the God knows. But whenever you will do study, try to relate with practical life so that it will help you to make understand the concept. Okay, it always you try to take interest while you do study. Okay, if you create interest, then it is very easy. Nothing is impossible. Okay, so concept is very much important. Okay, so try to understand. So first of all, let us try to understand the meaning of sacrificing ratio. Today our topic, sacrificing ratio. Already we learned how to calculate new profit sharing ratio, right? So today we'll try to understand the meaning of sacrificing ratio. Okay, so see now here, in other words, the ratio in which the new partner is given the share by the old partner is called sacrificing ratio. That means what? Whenever new partner or incoming partner is admitted into the partnership, in this case the old partner or existing partner will share profits, okay, to the new partners. In this case, to calculate sacrificing ratio. Now question arises here, why it is required to calculate sacrificing ratio? Question is very important, it may come in the final exam. The purpose of calculation of this ratio is to determine what? The amount of compensation to be paid to the old partners by the new partner. Compensation means what? That we'll learn later on. Okay, but today we'll try to understand how to calculate sacrificing ratio. Got it? So I'll try to show you. See, first of all, there are two partners. One is Mr. A, another one is suppose Mr. B. There are two partners. Okay, suppose Mr. A and there is Mr. B, and suppose there is one Mr. C. Forget about this now. Now these two partners, A and B, the firm earned the profit, and whatever the profit earned, both the partners, that is A and B, distributed equally. Suppose the firm earned 100 rupees profit. How much? 100 rupees. And out of 100 rupees, A get 50 rupees and B get 50 rupees, equally divided. So if you find out the ratio, what will be the ratio? Ratio will be 1:1. See here, 0, 0 cancel, 5, 1 is 5, 5, 1 is 5. Okay, 1:1, equally divided. Got it? Now both the partner decided to take new partner. So in this case, both the partner decided will share profit from them to the new partner. Okay, so suppose out of 50, A decided 20 rupees will give to the new partner. How much? 20 rupees. Okay, and Mr. B also decided 10 rupees will give to the new partner. Okay, that means C, how much? Got 30 rupees. Now you see here, out of 50 rupees, 20 rupees given to Mr. C. That means Mr. A profit decrease. How much? 30 rupees. Right,
and Mr. B profit out of 50, 10 rupees given to Mr. C. That means Mr. B profit also decrease, right? Now, you see, you try to understand. The total C, how much got? 30 rupees. Now you see, this is called old ratio. This is called what? Old ratio. And whatever the profit given by Mr. A and Mr. B to the new partner, this profit is known as, what is that? Sacrifice. That means sacrifice. They sacrifice this profit. Okay. Now you see here, what is the ratio? It will come 20, 0, 0 cancel, 2 is to 1. This is the sacrificing ratio. This is called sacrificing ratio. And whenever the old partner will give profit to the new partner, they are called sacrificing partners. Okay. Now you see here, this is old ratio, this is sacrifice ratio, and now after giving this profit by both the partner, that is A and B, to the new partner, their profit now 30 and 40 rupees. 30, 40 and 30. Okay. 0, 0, 0 cancel. What ratio you will get here now? 3 is to 4 is to 3. This is called new ratio. This is called new ratio or new profit sharing ratio. This is called old ratio, means old profit sharing ratio. Okay. Now I'll show you how to calculate this one. Example like, see, suppose if I asked you, you have 5 rupees. How much? 5 rupees. And you went to the market, okay? And after came back, you have now, suppose, 3 rupees. That means 2 rupees higher. This is the expenses. है ना, 5 रुपया है, 5 रुपये में से 3 रुपया आपका पास है. पहले 5 रुपया था, अभी 3 रुपया है, तो 2 रुपया कहाँ? आपने मार्केट में खर्चा कर दिया, है ना. तो इसका मतलब क्या है, ये 5 रुपया को, ये 5 रुपीज है, इसको तुम ओल्ड रेशियो मान लो और इसको न्यू रेशियो मानो, ठीक है ना. तो मैंने अगर पूछा कि आपका पास तो 5 रुपया था, अभी 3 रुपया है, तो आप क्या बोलोगे कि 2 रुपया हमने खर्चा कर दिया. इसका मतलब है 5 से 3 माइनस करने से 2 आ रहा है. इसका मतलब है ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो से न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अगर आप माइनस कर लेते हो तो 2 रुपीज मिल जाएगा. दैट इज कॉल्ड सेक्रीफाइजिंग रेशियो. क्या रेशियो? सेक्रीफाइजिंग रेशियो, ठीक है. तो स्टूडेंट, इन दिस वे यू हैव टू कैलकुलेट सेक्रीफाइजिंग रेशियो. देखो ये हमें, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड. You see, now this is old ratio, that is old profit sharing ratio, this is sacrificing ratio, and this is new ratio. Today our topic is sacrificing ratio. How to calculate sacrificing ratio? तो मैंने बोला है ना कि 5 रुपये आपका पास है, था, और जब आप घर में आया तो 3 रुपया है. इसका मतलब 2 रुपया आपका खर्चा हुआ है ना. नहीं, 2 रुपया नहीं है मतलब खर्चा हुआ है. तो आप 2 रुपये कैसे फाइंड आउट किया? 5 से 3 माइनस करने से, तो 5 का मान लेता है ओल्ड, 3 को मान लेता है न्यू. तो ओल्ड रेशियो से न्यू रेशियो का अगर माइनस कर लेते हो तो क्या रेशियो निकल कर आ जाएगा? सेक्रीफाइजिंग रेशियो निकल कर आ जाएगा, ठीक है. तो इस तरह हम लोग कैलकुलेट करता है सेक्रीफाइजिंग रेशियो. तो अभी देखो, ये जो ये हमें न्यू रेशियो है 3:4:3 है. न्यू रेशियो मतलब न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ठीक है. ये हमें ओल्ड रेशियो मतलब ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, और ये सेक्रीफाइजिंग रेशियो. तो हम लोग को क्या फाइंड आउट करना है? सेक्रीफाइजिंग रेशियो. तो अगर आप ओल्ड रेशियो से न्यू रेशियो को माइनस कर देते हो तो 2:1 आ जाएगा. इसको मैं प्रैक्टिकली सॉल्व करके दिखा रहा हूं, ठीक है. तो सेक्रीफाइजिंग रेशियो, सेक्रीफाइजिंग रेशियो फॉर्मूला क्या? ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो. न्यू रेशियो मीन्स न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ठीक है. तो मान लो आपका क्वेश्चन में ओल्ड रेशियो है और न्यू रेशियो भी है और सेक्रीफाइजिंग रेशियो फाइंड आउट करने के लिए बोला है, तो आप क्या करोगे? ओल्ड रेशियो से न्यू रेशियो को माइनस कर देगा. या मैं 2:1 है ना, मैं इसको फाइंड आउट करके दिखाता हूं. जैसे मान लो सेक्रीफाइस किसने किया? सेक्रीफाइस ए और बी ने किया.
ए ने अपना प्रॉफिट में से कुछ प्रॉफिट किसको दिया, सी को दिया, तो ए हो गया सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। बी ने अपना प्रॉफिट में से 10 रुपीज प्रॉफिट किसको दे दिया, सी को दे दिया, तो बी भी हो गया सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। तो हम लोग यहां क्या फाइंड आउट कर रहा है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो। तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो किसके लिए फाइंड आउट किया जाता है, ए एंड बी, मतलब जो सेक्रीफाइस किया है, ठीक है। तो यहां में देखो ए, ठीक है ना, तो ए का ओल्ड रेशियो क्या है, ए का ए ओल्ड रेशियो है ना, ए का ओल्ड रेशियो 1 और टोटल रेशियो कितना है 1+1 2, ठीक है। माइनस न्यू रेशियो, न्यू रेशियो कहा है, या में न्यू रेशियो है 3:4:3, तो 3 किसका है, ए का है, ए बी सी, ठीक है। तो ए का हो गया 3 और टोटल रेशियो कितना है 3+4 7 7+3 10। अभी देखो बच्चों 10 एलसीएम कर लो, 2 5 10 10 10 सेम, तो 3 5 3 2/10, ठीक है। इसी तरह बी भी सेक्रीफाइस किया, तो बी का भी सेक्रीफाइसिंग रेशियो फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो फॉर्मूला क्या है, ओल्ड रेशियो, तो बी का ओल्ड रेशियो क्या है 1, टोटल रेशियो 1+1 2 माइनस। अभी फिर क्या फॉर्मूला है, न्यू रेशियो, तो न्यू रेशियो किसका, बी का, तो बी का न्यू रेशियो क्या है 4, टोटल रेशियो 3+4 7 7+3 10। फिर से एलसीएम करो, 10 एलसीएम, 2 5 10 10 10 सेम 5 4, 5 4 1/10, ठीक है। अभी यहां में ए और किसका सेक्रीफाइसिंग रेशियो फाइंड आउट किया, ए एंड बी, तो ए इज टू बी इक्वल टू, ए का कितना है 2/10, बी का कितना है 1/10, डिनोमिनेटर वैल्यू सेम है, कैंसिल, तो 2:1 सेक्रीफाइसिंग रेशियो। देखो मैंने प्रूफ करके दिखाया किस तरह सेक्रीफाइसिंग रेशियो फाइंड आउट करना है, ठीक है। बस इसी को हम लोग अभी बुक से हम कुछ क्वेश्चन दिखाएगा, ऑलरेडी सॉल्व करके है, ठीक है। तो अगर ये समझ में आ गया तो फिर सेक्रीफाइसिंग रेशियो में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो यू ट्राई टू अंडरस्टैंड, ओके। तो देखो एक क्वेश्चन है, यह हमें A and B are partners sharing profit in the ratio 3:2. C is admitted into partnership. तो A भी दो partner है जिनका ratio है 3:2. इसी को old profit sharing ratio बोला जाता है. C is admitted. C को admitted किया है, मतलब C new partner है, incoming partner है. और C आने का बाद ratio change हुआ, जिसको new profit sharing ratio बोला जाता है. तो A B C का ratio क्या हुआ, 5:3:2. Okay. Now question asked here to calculate sacrificing ratio. Check here. Sacrificing ratio formula, old share minus new share. New share of the concerned partner. New share likhne se ho jayega, old share minus new share. A ne kitna sacrifice kiya? Is yahan mein kya hai? A bhi do old partner hai. Sacrificing ratio nikalne ke liye bola hai. To yahan mein A bhi ho gaya sacrificing partner. To A sacrifice. To formula kya hai? A ka old ratio kya hai? 3 hai. To 3 और दोनों को प्लस करने से 5, ठीक है। माइनस माइनस न्यू शेयर, किसका न्यू शेयर, ए का। तो ए का न्यू शेयर क्या है, ए है, बी है और ए सी है, यह हमें लिखा है ना ए बी सी। तो ए का है 5 न्यू रेशियो, तो 5 टोटल रेशियो 5+3 8 8+2 10 एलसीएम कर लो, करने से 1/10 आ रहा है, ठीक है। इसी तरह बी का निकालना है, तो बी सेक्रीफाइस इज इक्वल टू बी का ओल्ड शेयर क्या है, फॉर्मूला चेक करो, ओल्ड शेयर बी का 2 है, तो 2 और टोटल रेशियो 3+2 5, ठीक है। माइनस माइनस न्यू शेयर, न्यू शेयर बी का कितना है 3 है, तो 3 लिखा, टोटल रेशियो 5+3 8 8+2 10, तो 2 3 एलसीएम करने से यह हमें 1/10 आ जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर देयर सेक्रीफाइसिंग रेशियो इज इक्वल टू 1/10 is to 1/10, 10 10 कैंसिल, डिनोमिनेटर सेम, तो 1:1, ओके। दिस इज कॉल्ड सेक्रीफाइसिंग रेशियो। तो इन दिस वे यू हैव टू फाइंड आउट sacrificing ratio. So here old profit sharing ratio given and new profit sharing ratio given, okay. So directly you can find out sacrificing ratio. Now if old ratio given and new ratio not given and question asked to calculate sacrificing ratio, then how you will find out sacrificing ratio, theek hai, kaise nikalna hai. So first of all you have to find out new profit sharing ratio. मैंने पिछली वीडियो में दिखाया था न्यू प्रोफिट शेयरिंग रेशियो किस तरह फाइंड आउट किया जाता है, ठीक है ना। तो जब भी ओल्ड रेशियो देके रहेगा और
आपको सेक्रीफाइजिंग रेशियो फाइंड आउट करने के लिए बोला है, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो नहीं है. इन दिस केस हाउ यू विल कैलकुलेट, द फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड आउट, यू हैव टू कैलकुलेट न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. आफ्टर गेटिंग न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो देन सेम ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो यू कैलकुलेट, यू विल गेट सेक्रीफाइजिंग रेशियो. तो आई विल शो यू वन मोर क्वेश्चन नाउ. तो सी हियर दिस क्वेश्चन, ए एंड बी आर पार्टनर शेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉसेस इन द रेशियो 3:1. दीज आर टू पार्टनर्स, ओल्ड पार्टनर हुज रेशियो गिवन 3:1, दैट इज द ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. दे एग्रीड टू एडमिट सी, सी इज अ न्यू पार्टनर हुज शेयर गिवन 1/4, ओके, इन द फ्यूचर प्रॉफिट. यू आर टू कैलकुलेट न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ऑफ एबीसी एंड ऑल्सो सेक्रीफाइजिंग रेशियो ऑफ ए एंड बी, ओके. तो हियर यू चेक दिस क्वेश्चन, ओल्ड रेशियो गिवेन बट न्यू रेशियो ऑफ ए बी सी नॉट गिवेन. सो इन दिस केस फर्स्ट यू हैव टू कैलकुलेट न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ओके. देखो स्टूडेंट, एक्चुअली जब ओल्ड रेशियो देके रहेगा और न्यू रेशियो नहीं है क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं दिया गिवन, तो उस केस में 3:1 ही होगा सेक्रीफाइजिंग रेशियो. आओ इसको किस तरह हम प्रूफ करके दिखाता है कि 3:1 जो है यही सेक्रीफाइजिंग रेशियो है, ठीक है. जब क्वेश्चन में ओल्ड रेशियो देके रहेगा और न्यू रेशियो क्वेश्चन में नहीं दिया है, ठीक है ना, कुछ भी मेंशन नहीं किया है, तो इस केस में 3:1 को ही बोला जाएगा सेक्रीफाइजिंग रेशियो. तो इसको हम प्रूफ करके दिखाएगा अभी कि 3:1 को ही सेक्रीफाइजिंग रेशियो कहा जाता है, ठीक है. तो चलो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट यू हैव टू कैलकुलेट न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. तो यू नो वेल हाउ टू कैलकुलेट. लेट अस सपोज द टोटल प्रॉफिट 1, सी शेयर 1/4 हियर गिवन, रिमेनिंग शेयर विल बी 1 माइनस फ्रॉम दिस वन, यू हैव टू सब्ट्रैक्ट दिस शेयर 1/4, तो यू विल गेट 3/4. तो दिस 3/4 फॉर ए एंड बी, तो आउट ऑफ दिस 3/4 विल शेयर बाय ए एंड बी इन द ओल्ड रेशियो. ऑलरेडी आई हैव एक्सप्लेन इन द प्रीवियस क्लास. तो दिस रिमेनिंग शेयर ऑफ 3/4 विल बी शेयर बाय ए एंड बी इन दियर ओल्ड रेशियो, दैट इज 3:1. तो द न्यू शेयर ऑफ ए, ओके, न्यू शेयर ऑफ 3/4 आउट ऑफ 3/4 अगेन सी 3:1, तो दैट मीन्स 3/4, ओके. तो 3 3 9, 4 4 16. नाउ न्यू शेयर ऑफ बी, ओके, ओल्ड शेयर हाउ मच, 1 रिटन, 3+1 4 ऑफ, रिमेनिंग शेयर हाउ मच, 3/4, ओके. तो 3 1 3, 4 4 16. नाउ शेयर ऑफ सी, सी हाउ मच गॉट, 1/4, राइट. But I told you before that always you have to check the denominator value. Here 16, here 16, but here you see 4. So you have to make it equal to 16. So 4 how much? 16. 4 for the 16. So see here how much you written in denominator. Same value you have to write in numerator also. Okay. So 4/16. Now denominator value are same of these three partners A, B and C. Now you can say new profit sharing ratio, what is that? 9/16, 3/16, 4/16. 16 cancel, 9:3:4. So this is the new ratio. Okay. So already we have old ratio and now we got new ratio. So now how you will find out sacrificing ratio? So old ratio minus new ratio. Okay. So now you see here the solution of this one. Calculation of sacrificing ratio. A sacrifice. Old share minus new share. If you calculate 3/16, B sacrifice 1/4 old share minus new share. If you calculate 1/16, right? The sacrificing ratio 3/16 is to 1/16. 16 cancel, so 3:1. C sacrificing ratio what? 3:1. And see here, the question, what is given? 3:1. मैंने पहले बोला था ना, जो old ratio है, उसी को sacrificing ratio कहा जाएगा जाता है, ठीक है ना? ये कब होगा? ये जब ओल्ड रेशियो देके रहेगा और क्वेश्चन में न्यू रेशियो कुछ भी गिवन नहीं है, इस केस में ओल्ड रेशियो को ही सेक्रीफाइजिंग रेशियो कहा जाता है, ठीक है. तो मेरे ख्याल से सबको अच्छे से समझ में आया होगा. अच्छा से वीडियो को चेक करना, अच्छा से देखना, और अगर किसी ने प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को देखना, ओके. तब तक के लिए थैंक यू, स्टे सेफ, स्टे एट होम.